Okay guys, so this is again we are doing some CAT problems, which is this is from DILR section, you know, data interpretation, logical reasoning. Look how problems are made up, right? How the problems are getting asked. So you have different bars in the diagram above. Provide information about the different orders in various categories: arts, finder, workbooks in the first 2 weeks. Okay, so there is categories, there is first class, second class, third class, standard class. So there are three colors you can see. There's green, there's black, and there's pink. Okay, and left end point of the bar indicates the booking day of the order, dispatch day of the order. Okay. The difference between the dispatch is measured in terms of the processing time for the order for the same category. The order is considered for booking only after the previous order. The ship mode. You can only buy the product of the same category only if the previous product of the same category is, you know, processed already. Nobody gave me a binder. Okay, so for example, there were two orders in the furnishing category during this period. Okay, furnished category mein kitne order dikhe rahe tumhe? Furnish two hai, ek kala ek hara hai. Aur one was shipped on the first and booked on the first. Shipped on the first, second shipped on the first. Booked this and this. How many days between everyone had no booking on the client considering all the categories above, all the categories. So September 1 से September 14 के बीच में how many days had no booking from this client? और which client? ये सब एक ही client का है. किस दिन, कितने दिन booking नहीं हो पाई? No booking. No booking from above. Okay, September 1 को क्या booking होगी? होगी, उससे तो कोई tension ही नहीं है ना. हम art को book कर देंगे, binder book कर देंगे, हम accessory book कर देंगे, ठीक है? अगली accessory तो book हो ही नहीं रही है, बस accessory एक ही. Okay, जिस दिन कोई booking नहीं हो रही. Okay, हम देख रहे हैं कि 2 तारीख को भी कुछ bookings हो रही हैं, 3 तारीख को भी कुछ bookings हो रही हैं, मतलब किसी का starting point है, right? और हम देख रहे हैं 4 तारीख को किसी काफ़ी बुकिंग्स हो रही हैं, किसी काफ़ी होगा एंडिंग पॉइंट है तो नया स्टार्ट हो जाएगा. फिर हम देख रहे हैं 5 तारीख को एक्चुअली इसकी बुकिंग हो रही है, फर्निशिंग की हो रही है. 6 तारीख को मैं देख पा रहा हूँ कि एक बुकिंग हो रही है, और मेरे ख्याल से 8 की बुकिंग हो रही है, ठीक है? 8 की बुकिंग हो रही है, बस एक ही बुकिंग हो रही है, और भी हैं एक, ठीक है, 6 को भी हो रही है. 7 को मैं देख पा रहा हूँ होगी, 8 को मैं देख पा रहा हूँ कि बुकिंग ख़त्म हो रही है, कि no booking is done on 8 is one of the day, ठीक है? 8 को मैंने देख पाया कि कोई booking नई booking नहीं generate हो रही, right? और 9 को मैं देख पा रहा हूँ कि कोई booking नई generate नहीं हो रही. 10 को भी नहीं कर रहा कोई, 11 को भी नहीं कर रहा, 12 को भी कोई नहीं कर रहा, 13 को एक बंदा कर रहा, ठीक है? तो मैंने कहा 8 से शुरू हुई है सिलसिला, 9, 10, 11, 12, 13 को बुकिंग करी है एक बंदे ने, और 14 को मैं देख रहा हूँ किसी ने बुकिंग नहीं करी है. 15 को मेरे को लेना है पर बुकिंग नहीं करी किसी ने, ठीक है? सो दिस इज़ माई सिनारियो. सो आई गॉट लाइक इंक्लूडिंग, इंक्लूसिव बोला है, 14 को भी इंक्लूज करना है. तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 मेरा आंसर आ रहा है, सही है ब्रो? What is the average processing time of the all orders in the category which had only one type of ship mode? So look, ship mode एक type का आपके पास कहाँ कहाँ है? एक हमारा accessory है, एक हमारा envelope है, बस यही दोनों है. Yes or no? Just yes or no? Actually yes. तो इसका average time बताना है. तो एक का है 1 से लेके 19, तो 18. एक का है 3 से लेकर 7, 4, 18 प्लस 4 बाई 2 विच इज गिव्स यू 11, राइट?
सही ब्रो. द सीक्वेंस ऑफ द कैटेगरीज आर्ट दिस बाइंडर इन डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर एवरेज प्रोसेसिंग पीरियड. ओके वी हैव टू डू आर्ट बाइंडर पेपर एंड फोन्स. बाइंडर पेपर एंड फोन्स. सो एवरेज टाइम ऑफ देयर विच कैटेगरी ऑल कैटेगरीज देयर ऑर्डर्स इन दिस पीरियड. इन विच पीरियड ब्रो? इन दिस पीरियड. ओके ओके. सो फॉर आर्ट यू गॉट टू. बिकॉज वन से लेके आप डिलीवरी दे रहे हो थ्री पे. सो टू प्लस वन प्लस अगेन टू प्लस दिस इज यू स्टार्टेड ऑन फोर यू गेव ऑन नाइन नाइन या एंड देन यू गॉट 13 to 21. दिस इज 7 8 डिवाइड बाय 1 2 3 4 5. ओके फाइव प्रोडक्ट्स. आई कैन सी फोर ओनली. वाई फाइव. I say this is 1, 2, 3, 4, 5. Yes, it is 5. Huh, so this comes out to be 10 and 10, 20, 2 by 5, okay. Which is 4.4. And for binder, paper, phone, so basically top 4 I want you. And it's easy to do for like 4 again, 2, right? Booked on 2, got 4. So 2 plus 1 plus 5 to 17, which is 12. So 2 plus 1 divided by 3, as I said. So it is giving you 5 basically exactly. And for paper it is 2 plus 3 plus 7 to 12, 5. 3 plus 2 plus 5 divided by 3, which is giving you 10 divided by 3, right? So which is 3.33 something. Yes or no? 2 plus 3, yeah. So and this for binder, you got 1 plus 2 plus 1 plus you started on 5. You got on 16, that's 11. 16, yeah. So that's divided by 4 I'm gonna do. Now this is 4 plus 11, which is 15 by 4. Right, and this would be 7.5 divided by 2, which would be 3.25. So you can see is the 5 one, which is like phone. Then your 3.3 is for what? Paper. Then I did it for a binder. Binder came out to be what much? 11 by 4, ne? 3.25, and this is 4.44, which is bind, no, art. So again, मैं बोलूँगा कि ascending order चाहिए, तो सबसे छोटा मेरे को 3.25 दिख रहा है, जो कि है हमारा भाई क्या है ये? This is binder. उसके बाद हमारा है 3.3, जिसमें तीन है हमारे paper, फिर हमारा phone, नहीं, फिर हमारा art. Binder, paper, art. Oh man, in decreasing order पूछा है. So binder सबसे last में होना चाहिए. कहीं भी नहीं है ना binder सबसे last में होना चाहिए. बड़ा भाई. सबसे ज़्यादा कौन लग रहा है तुम्हें? फ़ोन लग रहा है सबसे ज़्यादा. ठीक है सर, नेक्स्ट नंबर पर कौन लग रहा है तुम्हें? आर्ट वर्क लग रहा है फ़ोन के बाद आर्ट. तो डी बाइंडर एंड देन पेपर. बाइंडर की 3.25 है, पेपर की 3.3 है, वो हमने कुछ गलती करी है. पेपर का एक बार दोबारा निकाल लो और बाइंडर का दोबारा चेक कर लो. पेपर का मैं कह रहा हूँ कि दिस इज़ 2 plus 3 plus 2 plus 3 plus ये कितना है? 3 into 3 6 plus 1 7 है. अच्छा तुमने 5 बोला क्या? एक सेकंड, 7 से लेके ही गॉट ऑन 12, तो विच इज़ 5 एक्चुअली. 2 2 आ आ आ हा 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 इट्स 5 एक्चुअली या. सो 5 प्लस 5 10 डिवाइड बाई 3, यही बोल रहा हूँ मैं 3.3. तो पॉइंट ये है कि बाइंडर बड़ा है ना, तो ये क्या था? ये पेपर था, पेपर बाइंडर इससे थोड़ा बड़ा आना चाहिए. ठीक है, पेपर 3.3, बाइंडर को दोबारा करते हैं. 1 plus 1 2 plus 2 4 plus this much, it starts on 5 exactly on 5
ends on 16 which is 11 4 plus 11 is 15 divided by 4 ab main koi kaise batau main se ye do 3 4 oh okay okay wait a second kya main kuch 10 wale ko hame wo to nahi karna देखो 10 मिनट हमें ऐसे ही निकल गए और देखा जाए तो 3 क्वेश्चन हुए जो कि सही है एज कम्पेयर टू दैट बट जल्दी होना चाहिए और द अप्रोक्सीमेट परसेंटेज ऑफ ऑर्डर दैट प्रोसेस टाइम ऑफ वन डे ड्यूरिंग द पीरियड सेप्ट 1 टू सेप्ट 22 1 से लेके 22 दैट हैज वन डे वन डे वाले परसेंटेज बता लेते दिस अपॉन टोटल क्रॉसिंग टाइम वन डे कितनों का है 1 2 3 4 आई गॉट 4 ओनली मैन ऑल बेसिकली अच्छा 1 2 3 4 5 तो पहले में ही थे प्लस 1 2 3 4 इसमें थे 3 इसमें थे 3 इसमें थे 2 इसमें थे 3 इसमें थे 3 इसमें थे फिर 2 इसमें थे फिर 2 इसमें थे फिर 2 इसमें थे 2 इसमें फिर 2 मान लो प्लस 2 मान लो ठीक है इसमें भी 2 हैं इन दोनों को एक मान लो तो 4 हुए तो 6 2 8 2 10 2 12 12 3 15 3 18 2 20 फिर 3 3 6 26 26 के बाद 4 और 5 बचता है ना 9 26 9 कितना हो गया यार यू गॉट 35 बेसिकली एंड 4 इनटू 100 में कर दे तुम थोड़ा सा तो तुम्हें नीचे बन जाएगा 7 ऊपर बन जाएगा 5 में से गया तो 20 बनेगा राइट 80 डिवाइड बाय 7 दिस मस्ट परसेंटेज ओके 4 डिवाइड बाय 25 This is coming out to be 12 point something, like 11 point something if I say it right. 11 point something. Oh no. Hey, 10% से तो कम है. अरे 10% से थोड़ा सा ज़्यादा है. कितना ज़्यादा? 10% फिर 5%. 10% इसका होगा 3.5. Okay, I'm getting it. फिर 5% होगा इसका. 3.5 divided by 2 basically, which is 1.25. तो 15 से तो बहुत कम है यार ये मतलब आपका 4.7 something थोड़ा कुछ लेके घूम दो अरे भाई क्या दिक्कत आ रही है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 23 26 या तो फिर मैं सबको अलग गिनना वो नहीं गिनना ओ सॉरी 1 2 3 4 5 6 6 है ऊपर एक्चुअली सो ऊपर 6/35 बन रहा है सो बेसिकली जो मेरा 20 × 120/7 बनेगा जो कि इसको 1 18 के पास तो ले ही जाएगा मेरे ख्याल से राइट पंद्रह से तो ऊपर है 16 का ऑप्शन है 20 से ऊपर नहीं है 16 का ऑप्शन है 20 तो तब होता जब 7 बन रहे होते अभी तो तुमको 6 दिखे हैं अभी तक तो दोबारा देख लेते हैं 1 2 3 4 5 6 वो देखना भूल गया था नंबर थर्टी फाइव की जगह तुम कह रहे हो 30 बन रहे हैं मैं 2 4 6 2 8 2 10 2 12 12 6 12 15 12 6 18 2 20 3 3 26 4 30 35 1 2 3
चार पांच छह सात ही है, एक्चुअली सात ही है यार। देखने में क्या कमी कर रहे हो भाई, पहले में एक, दूसरे में दो, फिर चौथे में एक और फिर पांचवे में, छठे में दो, फिर एक और, सो दो दो और बस में तीन। यार क्या गलती कर रहे हो देखने में। चलो 15 मिनट में 3 क्वेश्चन। ना ये वाला जल्दी होना चाहिए था, ये वाला इजी था क्योंकि ठीक है, बट अभी भी इसमें एक गलती ये वाली लग रही है, ये दिख नहीं रही, मतलब आर्ट बाइंडर पेपर में क्या एरर है, देख लो एक्सप्लेनेशन या फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो। अब तुमने अभी स्किप कर दिया तो ये यार एक्सप्लेनेशन दे रखा हुआ, ये बार खुद से दोबारा देख ले यार। मेरे को तो तरीका सही लग रहा है तुम्हारा जो तुम कर रहे हो, तो आर्ट बाइंडर की तो कोई टेंशन नहीं है, है ना, मतलब फोन सबसे ऊपर है ऑब्वियसली, उसके बाद 4.4 वाला हमारा आर्ट है, ठीक है आर्ट है। बाइंडर और पेपर में 3.3 और 3.2 का कुछ ही फर्क, 2.25 उसी का कुछ फर्क आ रहा है, एक बार दोबारा चेक करते हैं। तो दिस इज टू राइट, 2 तारीख को शुरू हुआ और 4 तारीख को ख़त्म हुआ, तो 2 प्लस फिर 3 कितने सारे को शुरू हुआ, 4 को शुरू हुआ आपका, 7 को ख़त्म हुआ, 3 प्लस 7 को शुरू हुआ और आपका दिख भी रहा है 5 है और 12 को ख़त्म भी हो रहा है, तो 5 है डिवाइड बाई 3 करना पड़ेगा राइट। सो 2 3 5 प्लस 5 10/3 3.3 देखते हैं, जो कि बड़ा है एज़ कम्पेयर टू, अभी उसका देखते हैं बाइंडर का राइट, क्योंकि फ़ोन और उसका तो ही गया है 8 का। अब बाइंडर में है 1 प्लस 1 विच इज़ 2 प्लस 2 विच इज़ 4 प्लस 4 प्लस दिस स्टार्टिंग ऑन 5 नॉट एंडिंग ऑन 15 और उससे एक आगे जा रहा है 16 बेसिकली। ऐसे भी देखो तो 1 2 3 4 5 10 और 11 दिख रहा है मेरे को, तो 11 और 2 13 2 15 15 दिख रहा है मेरे को राइट, डिवाइड बाई 4 दिख रहा है मेरे को, 4 बंदे हैं राइट, 4 हैं इधर 3 हैं, तो 15 बाई 4 तो कम है ना, 3.5 नहीं होता 15 बाई 4, 3.5 क्यों होगा, 1 सेकेंड, 15 डिवाइड बाई 2 7.5, ठीक है 7.5 डिवाइड बाई 2 3, ओके 3.75 मैन, सॉरी सॉरी आई एम सो सॉरी, 37.5 या 100% मैन, इट्स नॉट 3.25, नो नो नॉट एवर, बिकॉज 3.25 इंटू 2 कितना होता है पता है, 6.5 होता है, 3.75 था वो यार, शिट गॉट इट मैन गॉट इट। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो देयर इज गेम ऑफ चांगो इज गेम वेयर टू क्वेश्चन थोड़े से, हु अमंग द फॉलोइंग वाज डेफिनेटली नॉट रैंक्ड द फर्स्ट इन हिज ग्रुप, ग्रुप देखना ही पड़ेगा क्या बातें हो रही यहाँ पे। तो एक चीज क्लैरिटी लगती जा रही है कि क्वेश्चन देख के ज्यादा नहीं है, बट फिर भी क्वेश्चन थोड़ा सा देख लो झलकी, बट मेन थिंग तुम जैसे प्रॉब्लम ये पूरा ये द गेम से लेके नीचे चैंपियनशिप या फिर इट्स नो दैट जो दे रखा है, तुम डेटा को इंटरप्रेट कर लोगे तो तुम्हें सब कुछ बोले ही पहले कुछ ऐसा बन जाएगा तुम्हारा सॉल्यूशन टेबल या ग्राफ है जो भी, जिसके बेसिस पे तुम सारे क्वेश्चन मतलब वो उसी डायरेक्शन में क्वेश्चन तुम्हें लेके जा रहा है जो चीज़ पूछ रहा है, कुछ हिडन काइंड ऑफ चीज़ें नहीं है, जो कि देखते हैं इसको पता चल जाएगी प्रैक्टिस से। और द गेम ऑफ शैंगो इज गेम दैट ए में है आपके ये 3 बंदे ए, ओके बी सी डी प्लेयर्स हार्ड of the second game is considered, you know, the parent is the secret ladder. It's known that Chintra did not win the championship. So Chintra jo hai, Chintra did not win the championship. तो मतलब fixtures ऐसे बने कि आपके A के 3 हैं, B के 3 हैं, C के 3 हैं, ठीक है, और D के भी 3 हैं, ठीक है। तो यहाँ से 2 निकले हैं, एक ही निकला है। इसमें पहले 2 में आपस में मैच हुआ, 1 डायरेक्टली गया, 2 में आपस में मैच हुआ, 1 डायरेक्टली गया, 2 आपस में कौन गया कैसे गया, तो पॉसिबिलिटी है कि या तो इन दोनों से कोई एक निकलेगा जो जीतेगा या तो इसके बाद ये दोनों खेल रहे हैं, ए भी आपस में खेल रहे हैं। सी चंद्रा नहीं जीत रहा, अब ये चंद्रा का पता नहीं भाई ये क्या है आगे पीछे। तो अरुणा डि नॉट प्ले अगेंस्ट आरिफ, अरुणा डि नॉट प्ले अगेंस्ट आरिफ, या तो अरुणा टॉपर है या आरिफ टॉपर है, ठीक है। अरुणा प्ले 3 गेम्स ईच, अरुणा ने 3 गेम खेले तो पहला गेम ठीक है मान लो, अगर ये विनर ऑलरेडी होता तो ये गेम खेलता, एक गेम खेलता बस ठीक है, एक गेम स्टेज पर खेलता जीत जाता, यहाँ पे आ जाता,
दूसरे गेम खेलता फाइनल पहुंच जाता, तीसरे गेम खेलता तो ये तीन गेम खेलने वाला एक ही खिलाड़ी, तीन गेम जीतने वाला केवल चैंपियन होता है, ठीक है, आर यू गेटिंग इट? तो इसका मतलब है अरुणा इज नॉट अ दिस, अरुणा डिड नॉट प्लेस अगेंस्ट आरएफ, तो अरुणा प्लेस अमंग समबेंडी, आरएफ इज अ टॉपर ऑफ द क्लास, अरुणा के बाद जो भी सेकंड बंदा है दस। तो क्या होता है कि अरुणा ने एक गेम खेला और अरुणा इसमें से जीत गया, ठीक है, अरुणा ने फिर आरिफ के गेम्स खेला, अरुणा वहां पे भी जीत गया, राइट, ओके, प्लेड थ्री गेम्स ईच। तो इसी तरह से अरुणा तीन गेम खेल पाया, दो गेम खेल पाया अभी, तीसरा गेम सेमीफाइनल खेलेगा और हार जाएगा, वो आगे फाइनल में नहीं जा रहा, ठीक है। और बात करें अगर अरुणा वो टॉपर वाला बंदा होता तो वो एक गेम इधर खेलता, एक गेम इधर खेलता, एक गेम इधर खेलता, ठीक है, तीन गेम। बट फिर वो जिसके साथ भी खेलता, या तो चंद्रा के साथ खेल रहा होता है, जिसके भी साथ खेल रहा होता, ठीक है, तो तुम रख सकते थे उसने तीन गेम खेले। और बिंजू, बिंजू जो है तुम अगर अरुणा जीतने वाला है ना तो वो तीन गेम खेल सकता है, बट फिर बिज्जू जीत नहीं रहा ऑब्वियसली, एक सेकंड यार, बिज्जू तीन गेम खेल सकता है, फिर बिज्जू वो वाला है कि उन दोनों में से कोई एक है, चित्रा उन दोनों में से कोई एक है, ठीक है, डॉक्टर उन दोनों में से कोई एक है, एक सेकंड यार, अरुणा ने तीन गेम खेले, बीजू ने तीन गेम खेले, तीन गेम वाले सारे एक बार आ जाओ, एक बार अरुणा, बीजू, चित्रा, डाइफिन, इसमें से कोई एक विनर तो पक्का है 100%, और कोई एक ही हो सकता है, या फिर तीनों ही विनर ना हो, ये भी हो सकता है, मतलब तीसरे गेम खेलेगा कैसे, जो पहले राउंड में बाहर हो जाएगा। अच्छा, तो अगर अरुणा जीतने वाला नहीं होता, ये वाला होता, तो अरुणा को इधर से जीता यहाँ पहुँच के, ठीक है, और फिर एक गेम खेला, दूसरा गेम खेला, तीसरा गेम खेला, यहाँ पे आगे क्या नहीं किया पता नहीं, ठीक है, सेम बिज्जू के साथ भी यही हुआ, बट सेम बिज्जू के साथ हो नहीं सकता ना कि तीन गेम खेलना, क्योंकि एक गेम वो स्टेज पे खेला, ठीक है, और यहाँ से जीत के आगे पहुँचा, दूसरा गेम स्टेज पे, यहाँ पे पहुँचा, तीसरा गेम यहाँ पे खेला इसके साथ अज्जू के साथ, तो जो तीसरा गेम है अज्जू का और बिज्जू का, ठीक है, अरुणा का और बिज्जू का, वो उन दोनों का एक साथ हो रहा है, ठीक है, गिवन दैट कंडीशन कि अरुणा और बिज्जू उस दोनों प्लेयर में से आए जो सेकेंड या थर्ड है, ठीक है, के तो कोई एक इसमें से इधर से है, कोई एक नीचे से है, क्यों? अरुणा का मैं बोल देता हूँ ऊपर से जा रहा है, ठीक है, अरुणा ऊपर से जा रहा है, आरएफ सबसे लास्ट वाला है, ठीक है, आरएफ सबसे लास्ट वाला है, थर्ड है, अरुणा फर्स्ट है, सेकंड पे जो भी होगा होगा, ठीक है, तो इन दोनों में से सेकंड वाले जीतेगा ऑब्वियसली, इन दोनों में से अरुणा जीतेगा ऑब्वियसली, ठीक है, तो अरुणा पूरा विनर बना रहा है क्या? फिर अरुणा तीन गेम खेला कैसे ये बताओ मेरे को, है ना, तो अरुणा वो है जो फाइनल में जा रहा है एबी की तरफ से, पक्का तो भेज रहा है, हाँ मैं भेज रहा हूँ अरुणा को, तो अरुणा ने पहला गेम अभी खेला और ये जीत के यहाँ से आ गया यहाँ पे, फिर अरुणा ने बिज्जू के साथ खेला, जीत के यहाँ से यहाँ पे आ गया, ठीक है, अरुणा को भेज रहा हूँ मैं आगे, बिज्जू के तीन गेम मैंने पूरे करा दिए, बिज्जू यहाँ का विनर नहीं था, बिज्जू नीचे से निकला था, पहले नंबर पर कोई होगा, सेकेंड नंबर पर बिज्जू था, तो बिज्जू यहाँ से निकला था, थर्ड नंबर पे जो भी होना का होगा, ठीक है, और बिज्जू यहाँ से निकला, बिज्जू इसके साथ खेला, फिर बिज्जू जीता, फिर बिज्जू अरुणा के साथ खेला, ठीक है, तो एक गेम बिज्जू यहाँ पे खेला, दूसरे गेम बिज्जू ने यहाँ पे खेला, दूसरा गेम बिज्जू ने यहाँ पे खेला, उसके तीसरा गेम बिज्जू ने यहाँ पे खेला, ठीक है, ओके, सेम सी के साथ भी यही है, चित्रा को मैं आगे भेज रहा हूँ, ठीक है, तो चित्रा ने पहला गेम यहाँ पे खेला, ब्रिज एंड ब्रेंडा, बट बीजू जीतेगा कैसे, बीजू तभी जीतेगा ना, तो बीजू ये था, बट इसकी रैंक 1 है, रैंक 2 है, 1 है, ब्रिज एंड ब्रेंडा 1-3 में से 1 जीता, ठीक है, अरुणा आर एफ और अरुणा डज नॉट प्लेस अगेंस्ट ईच अदर, आर एफ किसी और के साथ खेला,
और वो ही जीत के यहाँ पे आ गया, ठीक है। सेकंड प्लेयर खेला, सेकंड प्लेयर यहाँ पे जीत गया, ठीक है, कोई टेंशन नहीं है। फिर चित्रा ने खेला और यहाँ पे दो लोगों ने और खेला, और चेतन प्ले टू गेम्स, तो चेतन इनमें से कोई एक होगा, कोई ना कोई, है ना, क्योंकि आगे मैं फाइनल में चित्रा को लेके जा रहा हूँ, ठीक है। ठीक है, यहाँ से जीता और इन दोनों में से फिर चेतन जीता, ठीक है, और फिर चेतन ने गेम खेला लास्ट ए के साथ, नहीं, फिर लास्ट गेम फिर चेतन ने खेला डी के साथ, फिर यहाँ से भी चेतन जीता, ठीक है। तो चेतन ने एक गेम यहाँ पे खेला, पहला गेम जिससे वो यहाँ का विनर बन गया है, सेकंड गेम यहाँ पे खेला, और तीसरा गेम उसका ए के साथ हो रहा है, ए ऊपर से आ रहा है और चित्रा यहाँ से जा रहा है, और ए को विनर बना दूंगा मैं, कोई भी विनर बने, बट हाँ तीन गेम चित्रा ने खेल लिया यहाँ पे इसने भी। और ये हमारा चेतन है, अजुल प्लेड टू गेम्स, अजुल प्लेड टू गेम्स, अजुल ने ये गेम खेला, अजुल नाम है उस बंदे का, ठीक है। अजुल ने ये भी गेम खेला, ये भी गेम खेला, ठीक है। चित्रा, चेतन और डाइफिन, सो डाइफिन को मेरे को जितना के लाना है, ठीक है। तो डाइफिन यहाँ से आया, डाइफिन नंबर वन से नहीं आएगा, ठीक है, और डाइफिन आएगा ना, और नंबर टू होगा, इस नंबर थ्री खेला होगा, तो डाइफिन जीता होगा, नहीं, ये वन है, फिर यही टू है, और फिर वन थ्री में से डाइफिन जीता, जीता या नहीं जीता, ए की टीम हो गई, बी की टीम हो गई, और चित्रा है, और क्या नाम है, चेतन है, जो दो गेम खेल रहा है ना, चेतन दो गेम खेल रहा है, सो देर इज CHETAN, ये दो गेम खेल रहा है, मतलब यहाँ का एज खिलाड़ी है, और तीसरा जो है सबसे कम है उसका, तीसरा कौन है, तीसरा कौन है, चेतन, छवि, छवि का नंबर है एक्चुअली इस ग्रुप में तीसरा, और डाइफिन का नंबर है पहला ऑब्वियसली, एंड डोना के साथ खेल रहा है, ठीक है, दो गेम कॉल खेल रहा है। मतलब ये समझ नहीं आ रहा कि डोना ने भी एक गेम कैसे खेला, ठीक है, डोना ने एक गेम खेला, डाइफिन ने यहाँ से गेम खेला, हाँ, क्या क्या क्या, डोना ने एक गेम खेला मैं कह रहा हूँ, ओके, और डेब ने भी एक गेम खेला, क्यों, ये वाला गेम खेला, ये यहाँ से जीता, यहाँ से, सही बात है। फिर बिज्जू को कैसे कह रहे हैं हम कि तो जो ब्रिज और वृंदा जो है ना, मतलब देखो हम कह रहे हैं कि ए और सी ने, अजुल ने, अरुणा ने तीन गेम खेले, खेले भाई अरुणा ने, क्योंकि वो यहाँ का टॉपर था ऑलरेडी, तो उसने एक बार यहाँ से गेम खेला बस यहाँ से बाहर निकलने के लिए, फिर दूसरा इसके टॉपर से बी खेला, फिर से खेला यहाँ से निकलने के लिए, और तीसरा बस सीधा फाइनल खेला, ठीक है। और ब्रिज की बात करें हम, ब्रिज किसकी, बीजू की, वो दो गेम कैसे खेला, क्योंकि वो यहाँ का ऑलरेडी टॉपर नहीं था, वो मतलब यहाँ का टॉपर था बट वो सेकेंड नंबर पर प्लेस था, तो उसने एक गेम खेला यहाँ पे पहले इस लीग स्टेज पे जीता, तो वृंदा यहीं पे हार गया, तो वृंदा ने एक गेम खेला, फिर ये ब्रिज के साथ खेला तो ब्रिज भी एक गेम खेला और ऐसे हार गया, ठीक है। तो यहाँ पे बात हो रही है बस अजुल एक गेम खेला, आरिफ ने दो गेम खेले और अरुण ने तीन गेम, वो तो फाइनल में जा रहा है क्योंकि, और सिमिलरली चेतन वाले ग्रुप में जो छवि है उसने एक गेम खेला, बट चेतन ने दो गेम खेले, चित्रा तो फाइनल में जा ही रहा है क्योंकि, और डाइफिन में ये दोनों ने खेला, तो अब क्या है, हु अमंग वाज नॉट डेफिनेटली रॉन्ग फर्स्ट इन हिज ग्रुप, चित्रा भाई फर्स्ट है, अरुणा भाई फर्स्ट है, अरुणा को मैं भेज रहा हूँ, डाइफन भाई अपने ग्रुप का फर्स्ट है, ब्रिज अपने ग्रुप का कोई फर्स्ट नहीं है, तो ब्रिज का आंसर है, डाइफन, डाइफन ने तीन गेम खेले कैसे अगर वो फर्स्ट नहीं था अपने ग्रुप का, ब्रिज चित्र रैंक फर्स्ट, अरुणा रैंक फर्स्ट, अच्छा रैंकिंग जो दी गई है वो रैंडम है, ठीक है, चित्रा को अरुणा को मैंने फर्स्ट फर्स्ट दिया, डाइफन और ब्रिज की बात आती है तो ब्रिज को भी एक्चुअली मैंने फर्स्ट पे रखा था, क्यों, क्योंकि ब्रिज ने गेम ही एक खेला था कुछ ऐसा था ना, ब्रिज ने कितने गेम, वृंदा हाँ, और डाइफन फर्स्ट पे नहीं है, ओ अच्छा, मतलब एक्चुअली अपने ग्रुप में फर्स्ट में है बट यहाँ पे जो रखने की स्टाइल में, यार क्वेश्चन गलत से पढ़ा तुमने,
प्रॉब्लम अकॉर्डिंग टू देयर रैंक्स या अकॉर्डिंग टू देयर, चलो कोई नहीं. विच ऑफ द प्लेयर्स मस्ट हैव प्लेड अगेंस्ट ईच अदर इन अ कॉम्पिटिशन? अजुल बिज्जू. अजुल तो निकल ही नहीं रहा भाई कहीं. डोना नहीं निकल रहा कहीं. डोना और डेब. डाइफन निकला है भाई. चित्रा और डाइफन पक्का खेले भाई. डी एस का आंसर. अब कहाँ पहुँच गए तुम? ठीक है, हु वन द चैंपियनशिप? भाई मैंने अरुणा को जिताया है या चित्रा को जिताया है, कैन नॉट बी डिटरमाइंड बोल दो, बट मैंने अरुणा को जिताया था. क्यों? चित्रा को क्यों नहीं जिताया? ओ एक्चुअली चित्रा ने 3 गेम खेले, अरुणा भी 3 गेम खेले. और चित्रा डिड नॉट विन गिवन है ना, तो अरुणा जीता है. और तुमने डी से कोई प्लेयर क्यों नहीं निकाला? क्योंकि अजल और चेतन ने 2 गेम खेले हैं, वो हमारी एजम्पशन ट्रू काम कर गई. वरना बी और डी या फिर जो भी ए और सी जो जिनके यू नो 3-2-1 खेला है, तो वो एक्चुअली चैंपियंस मतलब गए वहाँ से. चलो सही यार, उन्होंने जीता यार. ये भी क्या कर रहे हो तुम, पता था ये बारे तो. हु अमंग डिड नॉट प्ले अगेंस्ट चित्रा? क्यों? अरुणा खेल रहा है, चित्रा यस खेल रहा है, डाइफन खेल रहा है, हाँ खेल रहा है, चेतन खेल रहा है. चेतन चेतन खेल रहा है, खेलेगा चेतन, चेतन खेल रहा है भाई, चेतन भी खेल रहा है. बीजू नहीं खेल रहा. डी रवि वक्स. चलो भाई इतना ही रखते हैं भाई.